ठीक है, इसके प्रोसेस को हमें थोड़ा सा तेज़ करना है, फास्ट, तो इसलिए 2 चम्मच आपने डाल देना है। ठीक है, ऑयल हाफ कप कह सकते हैं आप। ऐसे ये सारी चीज़ें मैं आटे में डाल के भी भून सकता था, ठीक है, तब भी ठीक, लेकिन इसको फिर टाइम ज़्यादा लगेगा, इसलिए इसको नीम गर्म पानी करके मैंने इसमें डाला है हाँ जी, हल्का सा न्यू वार्म वाटर उसमें मिक्स किए ताकि इसका जो खमीर है वो जल्दी से काम करे। इसमें अभी थोड़ी देर में जाल बनना शुरू हो जाएगी। इसको अभी थोड़ी देर अंदर रखते हैं, इसमें जाल बनेगी, इसके बाद इसकी डो बनाना शुरू करते हैं। आइयो ये थोड़ा सा इसका अंदर शुरू
अच्छा, इसको दो तरह से मैरिनेट कर लेंगे। एक बाउल और दे दें, छोटा भी है, छोटा कोई बात है तो देख लें, उसे दो लें। सर ये तीन फ्लेवर बनने हैं आज। मैरिनेशन में दो भी करूँगा। एक पिज़्ज़ा बनाएंगे इटालियन, तकरीबन 1 किलो मैदा था, हो गया। बाकी फिर स्पेशल हमने पिज़्ज़ा के अंदर प्याज लगाना है। अल्लाह ही माफ करे। इधर ढक्कन लाओ, इनको वापस रखो, बहुत है। हाफ के जी, ठीक है। इसमें लिखें सॉल्ट, हस्ब जायका, आधा किलो है। नहीं, जीरा धनिया पाउडर, आधा चम्मच। रेड चिली पाउडर, ये भी आधा चम्मच। फिर लिखा जी ऑरिगानो, हाफ टी स्पून। लिख लें जी इसमें थाइम, ये डालनी चाहे डाल लें, ज़रूरी नहीं है वैसे, लेकिन इसको इसमें जायका डाल देंगे जी। चिकन पाउडर, तीसरी हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर, और हो गया जी। और मिक्स करके फिर इसका हमने फ्राई करना।
बाहर ही है तब से। सिरा में है कोई नहीं बाहर ये अंदर तो नहीं है। सही है तुझे क्या करे कल बताया नहीं आपने। नहीं ये गाली क्यों कर इसको भी प्रेशर किया नॉन स्टिक किया वो खत्म हो जाती है थोड़ी देर इसमें हमने कौन से इतने पिज़्ज़े बनाए हैं तकरीबन 2 कप लिख लें जी मायो 2 टीस्पून पाउडर लिख लें 1 टीस्पून मिल्क दे दें भाई पड़ा हुआ कोई खुला पैकेट मिल्क लिख लें जी हाफ कप रेड चिली पाउडर हाफ टीस्पून ऑरिगेनो हाफ टीस्पून ये भी हाफ टीस्पून ठीक हो गया करो मिक्स जरूरत होगी वो हम चेक करके ऐड कर लेंगे ठीक हो गया मायो लग नहीं रही मायो तो नीचे यही लगा लेंगे ऊपर भी हल्का सा सॉल्ट ऐड होगा और 2 चम्मच इसमें लिख लें लेमन जूस बाकी ब्लैक पेपर ऐड करनी है चल अपनी असली हालत से। ठीक है वो दें जी एक कुशक प्लेट वेट करें ये वैसे 450 होती है लार्ज में लेकिन हमारा जो है थोड़ा सा लार्ज से बड़ा है तो मैंने इसको 400
80-90 जितना ले लिया इसका पेड़। आपकी शिकायत है एक और तो करना 350। लाइफ थोड़ी नहीं मैं करनी नहीं करनी जा जानी सही बड़ी नहीं कर रही साढ़े कंट्री कर रही सही आंदा ना सही सही बनी ना फिर मैं जिदा बनाना ना मैं अपने बनानी बस ठीक है इन्हें करते हैं ना तो मड़ी पे बनाई तो सारी हाँ भाई हाथों से उंगलियां जिंदाबाद। 3 लाख देती है हो गया तुम दोबारा सीखने में क्या मसला है क्या जा छुट्टी कर ला ये तो मुंह पे ये रात ज्यादा हो गई चिकन दे। हमारे पीस थोड़े से हैवी बने हैं उनका चिकन ज़्यादा है। और एक्स्ट्रा जैन उलाबदी चीज़ कारपेट उतर जल्दी। ये वाली देंगे ना आपने ये वाली मुझे सही लग नहीं रही, जल्दी स्पीड मारो स्पीड। मैंने जी इसमें थोड़ा नीचे ये बना रहा हूँ मैं स्पेशल। कौन सा स्पेशल ठीक हो गया। इसमें नीचे आपने ऑनियन मतलब जो जो पड़ा है पिज़्ज़ा के लिए टॉपिंग और फिलिंग के लिए वो सारा कुछ इसमें लगाना है। वो इटालियन में लगाएंगे कहीं कहीं इसी तरह से आपने अच्छा जी मुझे दो साफ प्लेट दे दो जल्दी। क्रीम देना ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा मलाई बोटी। ठीक है हाँ जी यही काम में होता है।
हाँ जी, नहीं इस पे नहीं लगता। कैप्सिकम यही होती है। स्वीट कॉर्न कैसा लग रहा है? नाइस। हाँ जी, स्पेशल और मलाई बोटी के ऊपर माय होती है। ये देखो। ये सारा ही लाना तो खाना जाएंगे खा लेना और अच्छा कर रहा है इतना ही इधर भी ना डलता दिक्कत हो है चिकन, इतना डलता है। इस तरह से आप चिकन खिलाने लग जाए पिज़्ज़ा वाले, फिर उन्होंने कर ली कमाई। और पाकिस्तानी तो वैसे भी चिकन भी खाकर ही पिज़्ज़ा खाते हैं। और शुक्र है यार, और इनकी सबसे बड़ी इंटरटेनमेंट भी पिज़्ज़ा ही होती है। ना खाना वहाँ चला तो हम मोबाइल ले लेते हैं पिज़्ज़ा खा। यहाँ ठहरो, एक ही साथ कहीं कहीं आपने ये ब्लैक मशरूम और सॉरी ऑलिव यही चीज़ काफ़ी है इसके लिए, जितनी ऊपर है और डालनी है तो वो मर। आप लोगों को ये ना समझना छुपा के डाल रहा हूँ, किनारे पे नहीं आनी चाहिए, जलेगी वहाँ से। इनकी फीलिंग क्या 100 वैसे वो नीचे वाली ही ऊपर नजर आनी है, ठीक है। हाँ जी, जी क्या क्या डाल लिया तो जो आपने डाल दिया। टाइल वगैरह एक माइक्रोवेव जितना उसमें भी इतना होता है टाइम, वो ना इलेक्ट्रिक है कितना टाइम? पहले का टेम्परेचर करना बन रहा ना है ना। नहीं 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 जी, इसको निकालने का तरीका साइडों पे इसको ये मलाई बोटी है, ठीक है। और इसी तरह से मलाई बोटी ये खाए जी। उससे कलर ज्यादा ठीक हो गया, निकल आया था मतलब, वैसे काम दे देगी फिर भी। वो वापस ला दे पैन
ਅੱਗੇ ਭਾਈ ਪਾਉਂਦੇ ਕਰੋ ਅਸੀਂ ਸਵੇਰ 2 ਘੰਟੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਿਆ अंदर तो